क्या नाम है आपका? जी नूतन दुबे। नूतन दुबे, कहाँ से हैं आप? कुशीनगर के पावन धरती से ही हूँ मैं हूँ। कुशीनगर के पावन धरती का शब्द इन्होंने यूज किया है। पावन का मतलब होता है पवित्र, पाक। जी। तो ये धरती वाकई पवित्र है, पावन है, भगवान बुद्ध की धरती है। सत्य और अहिंसा के पुजारी कहे जाते हैं भगवान बुद्ध। जबकि ये जो हैं दुबे जी यहाँ की लोकल हैं, पढ़ी लिखी हैं। काम क्या करती हैं आप? मैं समाज सेवी हूँ, नेहरू युवा केंद्र खेल मंत्रालय भारत सरकार की एक वॉलंटियर हूँ। हाँ, और अभी मैं सरकार की ही प्रतिनिधित्व कर रही हूँ। मैं भारतीय जनता पार्टी की जिला उपाध्यक्ष भी हूँ। मज़े की बात यह है कि आप नेहरू के तंजीम से जुड़ी हैं और काम सरकार की कर रही हैं, भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता है। ये मिश्रण तो बड़ा अच्छा लगा मुझे। देखिए, जो नेहरू युवा केंद्र है वो भारत सरकार की ही संस्था है और मैं जुड़ी हूँ। मुझे अपार हर्ष है कि मैं एक पॉलिटिक्स से भी जुड़ी हूँ और संस्था से भी जुड़ी हूँ, जो लोगों का कल्याण करने में हम लोगों की अहम भूमिका रही। जैसे आप वैश्विक महामारी देखे हैं, उसमें एक छोटा सा गिलहरी माफिक योगदान हमारे नेहरू युवा केंद्र का भी रहा और हमारे भारतीय जनता पार्टी का भी रहा कि उसमें हम लोग ने सहयोग किया। जैसे कि मास्क बांटना, सैनिटाइज़र बांटना, खाना बांटना, अन्य प्रकार का जैसे जिस तरीके से सहयोग लगा है, हॉस्पिटल से लेकर के अन्य जगहों तक हम लोगों ने सहयोग किया है। 4 साल हो गए योगी सरकार के, कहते हैं सबके हाथ में रोजगार देंगे, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास मोदी जी का नारा है। इस बार जो चुनाव होगा, क्या इसमें महंगाई मुद्दा रहेगा? पेट्रोल महंगा हुआ है, डीजल महंगा हुआ है, तमाम चीज़ें महंगी हुई है, लेकिन एक बात है, 5 किलो राशन जो है कोई भूल नहीं सकता है। मुद्दा कौन सा रहेगा मैडम? देखिए, मुद्दा तो जो विपक्षी हैं वो किसी चीज़ को लेके उठा सकते हैं, लेकिन हम कह रहे हैं कि कौन सा ऐसा सरकार था जो महिलाओं के लिए गैस कनेक्शन दिया? कौन सा सरकार था जो खेती करने के लिए पैसा दिया? कौन सा सरकार है जो महिलाओं के लिए शौचालय घर बनवाया? कौन सा ऐसा सरकार है? अभी कुशीनगर में 90,000 जो है कि बना हुआ है आवास। कौन ऐसा सरकार था इतने बड़ी संख्या में, इतने ज़्यादा संख्या में आवास दिलवाने का काम किया? हमें तो नहीं लग रहा है। महिला सुरक्षा की बात करी जाए तो आज कुशीनगर महिला सुरक्षा के नंबर पे एक नंबर पे है, या फिर पूरे उत्तर प्रदेश एक नंबर पे है। पहले की सरकार में इतनी भ्रष्ट सरकार थी, इतने रेपेस होते थे, इतने तमाम तरीके की घटनाएं होती थी। आज उसके अपेक्षा हमारी सरकार हमारे सरकार में बहुत कम हो चुकी है, हम यही कहेंगे। और ये सब लोग जानते हैं कि योगी सरकार महिलाओं को लेकर के, खास तौर पे महिलाओं को लेकर के इतना सशक्त हो गया है कि हमारे पीछे भाई साहब दिख रहे हैं प्रशासन वाले, कितने कड़ा शासन मिला हुआ है। ये लोग भी जानते हैं कि कितने पहले की अपेक्षा अब कितना मेहनत करना पड़ रहा होगा। जी, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। आप कह रही हैं कि डेवलपमेंट में काम हुआ है, विकास के कार्य जो है वो प्रगति पे है, तमाम काम हुआ है, आपके काम को नकारा नहीं जा सकता है। और योगी सरकार ने निश्चित ही काम किया है। कोई जादू की छड़ी नहीं है, किसी के पास कोई जेम्स बॉन्ड नहीं है कि एक बार आएगा घुमाएगा सब कुछ खत्म हो जाएगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि बेरोजगारी का मुद्दा है, जातीय ध्रुवीकरण का मुद्दा है। आपने कहा है कि विपक्षी तो मुद्दा उठाएंगे, ये उनका राइट है, उठाना भी चाहिए, कोई गलत बात नहीं है। आप लोग का चुनावी एजेंडा क्या रहेगा? किस पे आप वोट मांगेंगे? जनता के बीच क्या लेके जाएंगे और उनको क्या बताएंगे कि विपक्षियों पे भारी पड़े? पहले तो जनता को बताने की आवश्यकता नहीं है भाई साहब। पहले जो लाभ उठा रहा है उज्ज्वला योजना का, जो लाभ उठा रहा है खेती का, जो लाभ उठा रहा है शौचालय का, जो लाभ उठा रहा है आवास का, वो बिना उसको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि नहीं हमें वोट दो। वो ऑलरेडी हमारे भारतीय जनता पार्टी को ही देखेगा। महिलाएं सुरक्षित हैं? बिल्कुल सुरक्षित हैं। डर का माहौल नहीं है? बिल्कुल नहीं है। सब कुछ एकदम ठीक ठीक चल रहा है, कंप्लीटेड, सब अच्छे हैं। हमारे योगी सरकार ने अच्छा काम किया है और आगे करेंगे और हमारे योगी सरकार ही आएंगे, ये 100% यही होगा। मतलब एक बार और मौका देने के लिए तैयार हैं आप लोग? बिल्कुल बिल्कुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद दुबे जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। हमारे चैनल के तरफ से धन्यवाद। इसी क्रम में हम बात करेंगे कि यहाँ पे जो हमारे होमगार्ड हैं, सिक्योरिटी के लोग हैं, बेचारे धूप में, बारिश में, ठंडी में सब तकलीफ़ उठाते हुए काम करते हैं, जनता की सुरक्षा करते हैं, उनकी गाड़ियों की हिफाजत करते हैं, उनके लिए काम करते हैं। हम इनसे भी बात करेंगे और इनसे पूछने की कोशिश करेंगे कि इतने दिन से आपने काम करा, बहुत सारी चीज़ें देखा होगा, कुशीनगर तब का और कुशीनगर अब का, दोनों में कितना फ़र्क रहा, और आपको अब मज़ा आ रहा है काम करने में या पहले मज़ा आता था? जी, क्या नाम हुआ आपका? सुदामा प्रसाद गुप्ता। गुप्ता जी, आप यहाँ कितने दिन से काम कर रहे हैं?
यहाँ तो हम लोपाली तारीख से आए हैं, पहले वहाँ कसिया में थे थाने पे। कसिया थाने में इसके पहले काम कर रहे थे। प्रशासन के लोग हैं जुड़े हुए हैं, शासन और प्रशासन का जो समन्वय है वो सब मिलजुल के काम अच्छे से चल रहा है। बहुत बढ़िया काम चल रहा है। इस सरकार में कोई व्यवस्था में कोई कमी नहीं है। हम लोग का भी सैलरी बढ़ गया, लेकिन हम लोग का इच्छा यही है कि मान लीजिए चतुर्थ श्रेणी में कर देते तो हम लोग का लाइफ मान लीजिए थोड़ा बढ़, मान लीजिए साल 2 साल में हम लोग रिटायर हो जाएंगे, फिर इसके अलावा कोई चारा है नहीं। मान लीजिए जब 60 साल के हो जाएंगे तो हम लोग के लिए कोई व्यवस्था चाहिए ना। मान लीजिए हम लोग क्या करेंगे 60 साल के बाद। मतलब सरकार से हम लोग का यही अपील है कि कम से कम चतुर्थ श्रेणी में कर दे तो हम लोग का पेंशन लागू हो जाएगा, तो आगे का हम मीडिया के माध्यम से, अपने चैनल के माध्यम से सरकार तक, मंत्री लोग तक आपकी बात पहुंचाने की कोशिश करेंगे। हम ये कहना चाहते हैं कि यहाँ पे आप जो काम कर रहे हैं, आप सुरक्षा व्यवस्था में लगे हुए हैं, बड़ी डिसिप्लिन देखी हमने आप लोग के अंदर। आप युवाओं को एक क्या मैसेज देना चाहते हैं कि कुशीनगर आइए तो कैसे अलर्ट हो के आना? आपको वो आपको तंग करते हैं, कुछ तकलीफ देते हैं, आप कुछ बताना चाहेंगे कि अगली बार से ऐसे आइए आप? जैसे मान लीजिए कोई आया, हम लोग उसको समझाते हैं, बुझाते हैं कि देखो यहाँ कोई गलत काम नहीं करना है, अंदर कोई खाने पीने वाला आइटम नहीं ले जाना है। जैसे मान लीजिए रोड पे गाड़ी नहीं खड़ा करना है, पार्क बना है, पार्क में गाड़ी खड़ा करिए। अगर नहीं मान रहा है तो उसको हम लोग चौकी पे या थाने पे ले जाते हैं, उसको समझाते हैं। नहीं समझता तब उस पर कार्रवाई किया जाता है। मतलब कोशिश यही रहती है कि समझा बुझा के और जो यहाँ का माहौल है उसको ख़राब ना किया जाए, और जो बुद्ध का असल में मैसेज है उसको बरकरार रखा जाए, लोगों तक पहुँचाया जाए कि ठीक ठीक सब कुछ आलिज वेल चल रहा है। और धन्यवाद। आपका क्या नाम है? आशुतोष मित्र त्रिपाठी। आप यहीं पे काम करते हैं? जी। ये कितने दिन से हैं यहाँ पे? 15 दिसंबर से। ये 15 दिसंबर से। अच्छा, कैसा चल रहा है काम धाम? कुशीनगर का जो व्यवस्था है आप लोग के हाथ में, वो ठीक तरह से चल रहा है या कुछ दिक्कतें आ रही है? सरकार के तरफ से आपको जो है सपोर्ट मिलता है शासन प्रशासन का? जी, इसीलिए सब लोग लगे हैं, सब लोग साथ ही में काम हम लोग करते हैं। रोड क्लियर, सफाई जरूरी है, साफ सुथरा रहे रोड, आने जाने में किसी बच्चों को चोट मत लगे। स्कूल जाते समय हम लोग यही ध्यान देते हैं कि रोड क्लियर रहे, साफ सुथरा रहे। एक अपील आपको करने का मौका मिले, एक निवेदन करने का मौका मिले तो सरकार से आप अपने विभाग के लिए क्या मांगना चाहेंगे? अपने विभाग के लिए यही मांगूंगा कि आगे जो जैसा चल रहा चलने दीजिए, मगर यहाँ की कुछ है होटल जो पार्किंग के नाम पर पैसा वसूली अवैध कर रहे हैं। अच्छा, अवैध वसूली है, आप सरकार से ये कहना चाहेंगे कि अवैध वसूली जो है बंद किया जाए? हाँ। और कुशीनगर का जो मैसेज है शांति का प्रतीक, वो बना रहना चाहिए। क्योंकि बाहर से जो आए हुए लोग हैं उनकी बहुत शिकायतें हैं, हमने किया हुआ है और वो दिखाएंगे जब चैनल पे चलाएंगे वीडियो, तो हमने दिखाएंगे कि लोकल में डरा धमका के भी कुछ वसूली किया जाता है, जो पुलिस के लोग नहीं होते हैं लेकिन असल में किसी बड़ा नाम लेके और उनको धमकाया जाता है युवाओं को। तो आपका कहना है कि ये बंद होना चाहिए? जी, ये बंद होना चाहिए। हम लोग जो पार्किंग वाले हैं सब लोग यूनिफॉर्म में होते हैं, आई कार्ड साथ में हम लोग काम करते हैं। इसी क्रम में हम हमारे एक और भाई से बात करेंगे, गार्ड, उनसे बात करके और फिर पब्लिक का कुछ रिएक्शन लेंगे और देखते हैं क्या कहना उनका। क्या नाम है सर आपका? हीरा सिंह। हीरा सिंह। जी, हीरा सिंह जी, कब से काम करते हैं आप? 89 से। 89 से काम करते हैं, मतलब साफ है कि इन्होंने कई जनरेशन देखा है, 3 पीढ़ियाँ देखी यहाँ पे बदलते हुए कुशीनगर को। पहले के कुशीनगर में और आज के कुशीनगर में कितना फ़र्क देखा आपने? बहुत फर्क हो गया है। पहले वाला अच्छा था कि अभी वाला? अब की पारी वाला में अच्छा है। अब की वाला ठीक है। अच्छा, साफ सुथरा रोड है, साफ सुथरा सब। रोडें बन गई, सड़कें साफ़ हो गई और सारी चीज़ें जो है अच्छे से चल रही हैं। एक सुझाव देना चाहेंगे यहाँ के युवाओं को? हमारे सुझाव बटला कि जौन जेबा है आवे और बढ़िया भली भार से रोड पर जे घूम रहा है वो आराम से घूमे और जाए। मतलब चच्चा के काले का मतलब साफ बाकी जे आवता वो ठीक से व्यवस्था के खराब ना करने कायदे से अपन काम करें और जो ने मकसद से आइल बा पूरा करके अपने घरे जा। कुशीनगर का माहौल कैसा लग रहा है? पहले भी यहाँ आ चुके हैं या पहली बार आए? नहीं, 2-3 बार आ चुके हैं। पहले वाला कुशीनगर अच्छा था, कहने का मतलब ये है कि जो पहले यहाँ पे व्यवस्था थी वो कुशीनगर अच्छा था कि अब का कुशीनगर अच्छा है? अब का अच्छा है, अब वाला अच्छा है। अच्छा, आप साफ सुथरा, सुंदरीकरण, सब चीज़ जो है विकास पर है। सुंदरीकरण हो गया, विकास हो गया, शांति हो गया। शांति हो। आप यहाँ के युवाओं को कोई एक सुझाव देना चाहेंगे? युवाओं को सुझाव दिया जाएगा कि शांति बनाए रखें। ये धर्मस्थली महात्मा बुद्ध जी का है और उन लोगों का जितना ही विकास होगा उन लोगों का भी विकास होगा। योगी सरकार के 4 साल के काम से कितना खुश है? हम तो बहुत खुश हैं
लेकिन युवाओं को कुछ रोजगार की व्यवस्था मतलब कसर रह गई, सरकार काम कर रही है लेकिन रोजगार पे उतना ध्यान नहीं दे रही है जितना देना चाहिए था, आप यही कहना चाहते हैं? हाँ जी, यही चाहना है कि युवाओं के लिए कुछ रोजगार की व्यवस्था सरकार विशेष कर ध्यान दे। अगर रोजगार का व्यवस्था सरकार कर दे रही है तो बाकी सब कुछ अच्छा है, सब अच्छा है और कोई बात नहीं है। एक बार और मौका देंगे योगी सरकार को? बिल्कुल दिया जाएगा, इसलिए कोई सरकार चलाने लायक है ही नहीं है मोदी के अलावा। कहने का मतलब ये है कि मोदी और योगी के अलावा कोई सरकार नहीं चला सकता है, यही लोग चला सकते हैं, यही काबिल हैं, यही सक्षम है सरकार चलाने में, कानून व्यवस्था बनाने में। आपके कहने का मतलब यही तो है? हाँ, देश विदेश में भी इनका नाम जो है उज्जवल है, विकास का काम किए हैं। एक बार और देखना चाहते हैं सरकार? एक बार और देखेंगे हम लोग। जी बहुत बहुत धन्यवाद। पे रिक्शा चालक जो हमारे भाई हैं इनसे बात करेंगे, देखेंगे, जानेंगे क्या कुछ चल रहा है यहाँ पे, पहले और अब में क्या फ़र्क है। जी भाई, आपका क्या नाम है? मेरा नाम संतोष कुमार पटेल। मेरा नाम संतोष कुमार पटेल। संतोष कुमार पटेल हैं, ऑटो चलाते हैं और कुशीनगर, जैसा कि मैं कई बार आ चुका हूँ, 2017 में मैं आया था कुशीनगर, तब कुशीनगर की जो तस्वीर थी कुछ अलग थी, अब अलग है। लोग कह रहे हैं काम ही नहीं हुआ है, आप क्या कहना चाहेंगे? काम तो बहुत हुआ है, पहले से बहुत अच्छा हो गया अभी मौका बिहार। सर जिला में सर 4 साल हो गए। एक मिनट आपको देंगे मौका, एक मौका देंगे, आपको मौका देंगे। सर 4 साल हो गया, सरकार का अग्नि परीक्षा है, रथ यात्रा निकालेंगे योगी जी, तमाम पार्टियाँ आएंगी, तमाम दल आएंगी, उनका अधिकार भी है, आना भी चाहिए। आप योगी सरकार के काम से खुश हैं? अभी तो खुश है, सब आदमी खुश है, कोई आदमी तकलीफ में है। ये आपकी जो गाड़ी है ये पेट्रोल से चलती है, गैस से चलती है? बैटरी से चलती है। बैटरी से चलती है, तब तो टेंशन ही नहीं है, पेट्रोल 500 रुपये की हो जाए ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। महंगाई की वजह से तो क्या करें, सब बैटरी। अच्छा, इस चुनाव में वोट करते हैं, यूपी के वोटर हैं कुशीनगर के आप? हाँ। तो इस चुनाव में सर महंगाई मुद्दा रहेगा, पेट्रोल मुद्दा रहेगा, शिक्षा मुद्दा रहेगा, मंदिर मुद्दा रहेगा, मस्जिद मुद्दा रहेगा, मुद्दा क्या रहेगा? मुद्दा तो अपना जो हम लोग कर रहे हैं वही अपना सब मुद्दा ही है। अच्छा, मतलब खुल के नहीं बोल रहे हैं पटेल जी, हो सकता है कोई दबाव आ जाए, इनके धंधे पे असर पड़ जाए, हम समझ सकते हैं आपकी बात को। मतलब आप जो हैं वो खुश हैं, सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं, योगी जी को और मौका देना चाहते हैं? हाँ, क्यों नहीं मौका देना चाहते हैं। जी बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम है आपका? अश्विनी कुमार यादव। जी अश्विनी जी, क्या दिक्कत है आपको? दिक्कत ये है कि भ्रष्टाचार लोग कह रहे हैं कम हो गया है, कानून की व्यवस्थाएं सुप्रीम हो गई, लेकिन सब कुछ लो हो रहा है। जो मेन सड़कें हैं, जो लोगों को उच्चतम जाने वाली जो जगह हैं, हाईवे है, नेशनल हाईवे, उन्हीं को बस हाईवे पर ध्यान दिया जा रहा है। गांव के लोगों को सड़कों पर जाएंगे, देहातों में अभी भी तो रोडों के खड्डों पर ऐसे पानी जम जाता है, लोग को आने जाने में परेशानी होती है। सरकार एक तरफ से सुविधा दे रही है, राशनों की तरफ से दिखा कर कैसे है, तो दूसरी तरफ से वसूल ले रही है महंगाई की चरम सीमा पर ला करके। महंगाई कम करने के लिए तो सरकार लाया गया था, तो कहाँ हुआ रोजगार? जब चुनाव आने को आ रहा है तो रोजगार अंतिम में दबा के दिया जा रहा है। सर सरकार ने तो रोजगार देना चालू कर दिया है, सरकार बोलती है कि हर हाथ रोजगार। जी। आप कहाँ सरकार से इतना नाराज हैं? अभी 4 साल तो हुआ है सर, थोड़ा मौका दीजिए। हर नागरिक से पूछिए, कहाँ सबके पास कहाँ रोजगार है? हमने लोगों से बात किया, कंपनी से लोग जो बैठ के आए हैं, कोरोना में कंपनियां जो बंद करा दी गई हैं, आज लोग भूखे बैठे हुए हैं। हमारे गांव में चलिए, मैं ऐसे कई लोग नागरिकों से, कई लोगों से 5-5 किलो अनाज मुफ्त दिया गया, लगता है आपको मिला नहीं है? नहीं, वो 5-5 किलो से कोई फायदा ही नहीं है। 5-5 किलो नागरिक आदमी को फुल ले रहा है, राशन का फायदा ले रहा है, तो महंगाई में एक तरफ से अपना फायदा दे रहा है आदमी को, एक दुकानदार को दे रहा है, सौंप दे रहा है। पूछिए वो दादाजी, सब लोग उसके अनुभव पाएंगे। सरकार रोड बनवा रही है, सड़कें बनवा रही है, मंदिर बनवा रही है, मस्जिद बनवा रही है, आपके पढ़ाई पे खर्चा कर रही है, राशन दे रही है। अब बताइए सरकार क्या है? सरकार के पास जादू की छड़ी है तो नहीं कि सब कुछ उठाए और आपका जेब भर दे। आपको भी तो कुछ करना चाहिए ना सर, इस देश के नागरिक हैं। मैंने बहुत कुछ किया, जैसे कि मेरे फिलहाल मेरे भाई श्री, जैसे कि मैंने देखा उनका हुआ तो उनका मतलब यादव के नाम पर कई जगहों पर उनका काट दिया गया है, कैसे उनका कंपटीशन में लेकर के काट दिया गया है। कहीं जाति बिरादरी से लोगों को सरकार में जलन है और ऊपर से दिखावा है कि मैं इनके तरफ से हूँ। चलिए 4 साल हो गया है, 1 साल बाकी है। सरकार का जो रिपोर्ट कार्ड है वो सरकार तैयार करेगी, लोगों के बीच में जाएगी, रथ यात्रा निकाल रही योगी जी आपके पास आएंगे, वोट मांगेंगे। यादव जी, कहने का मतलब ये है कि यादव ने तो वोट किया नहीं है समाजवादी को, ये एक इल्जाम है, आप सुनिए कि यादव ने वोट नहीं किया है। ऐसा
समाजवादी पार्टी का कहना है कि यादव तो भाग गए हमसे, ठीक है। आप अब क्या करेंगे उस जो आपको चोट लगी है आपके हिसाब से कि सरकार आपके अनुरूप काम नहीं कर रही है, तो अगली बार आप लौट के फिर नेताजी के खेमे में आने वाले हैं कि योगी जी को एक और मौका देने वाले हैं? मैं बताता हूँ सर, जैसे 35% यादव बिरादरी के और मुस्लिम बिरादरी के लोगों ने वोट दिया था, बिल्कुल दिया था, लेकिन आज भी उन लोगों के मन में खौफ है कि ये यादव हैं और ये मुस्लिम हैं तो ये सपा की तरफ से भाग जाएंगे। उन बिरादरों से, उन जातिवादी से कहते हैं लोग जातिवादी नहीं हो, लेकिन जातिवादी आज भी है। कह रहे हैं लोग 35% बिरादरी वोट दिया है, लेकिन फिर भी यादव के नाम पर टिकट नहीं लोगों को मिल रहा है, कहीं कहीं यादव के नाम पर लोगों को विकास नहीं मिल रहा है, जाति के नाम पर कहीं के लोग मन में जलन है कि उस जाति के हैं तो उस जाति के वोट की तरफ भाग जाएंगे, जैसे कि है। जी, आपको अगर एक दिन के लिए सीएम बनने का मौका मिले तो जनता के लिए क्या करेंगे? मैं जनता के लिए हर एक तरीके से मैं जनता पहले ये देखूंगा कि जनता हर एक तरह से किस वजह से परेशान है, उन परेशानियों की जनता को मैं दूर करता हूँ। अगर मैं जनता की परेशानियों को मैं जानूंगा, उस जनता की परेशानियों को मैं दूर करने की कोशिश करूंगा, बल्कि मैं यही नहीं कह सकता हूँ मैं दूर कर दूंगा। मैं पूरी जनता से मैं कोशिश करूँगा, पूरे जो है कि MLA हैं, पूरे जो MP हैं, मैं उनको प्रदर्शित करूँगा को देखें, जाने बुझे समझे। आजकल तो जो है MLA बन जा रहा है, MP बन जा रहा है। सरकार को एक सुझाव क्या देंगे? सरकार को मैं यही सुझाव, हर एक नागरिक पर ध्यान दिया जाए, हर एक सड़कों पर ध्यान दिया जाए, हर एक देहात के क्षेत्रों के इलाकों पर सड़कों पर ध्यान दिया जाए। जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपकी बात को पहुंचाएंगे। हम आपको और टाइम देते, लेकिन चूंकि मीडिया है, टाइमिंग है, उसका एक पाबंद होना ज़रूरी भी है, तो उतना ही कट ऑफ हम दे सकते हैं। तो उसके लिए धन्यवाद, माफ़ी चाहता हूं, आपकी पूरी बात नहीं रख पाए। हमने कोशिश किया, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मौका दिया। धन्यवाद।